अब बात बिग ब्रदर की। आज बिहार में हो रही है एक खास और बड़ी मुलाकात। अमित शाह और नीतीश कुमार नाश्ते और डिनर पर एक दूसरे से मिलने वाले हैं। ऐसे में सवाल है कि क्या आज निकल पाएगा लोकसभा चुनाव के लिए सीट बंटवारे का फॉर्मूला। बिहार में बहुत दिनों बाद एक ऐसी मुलाकात होने वाली है जिसमें सियासत के सारे पंडितों की नजर गड़ी हुई है। जेडीयू के मुखिया और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज पटना में मेजबान होंगे तो बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह मेहमान। पिछले कुछ दिनों से ये बहस तेज है कि बिहार की सियासत में बिग ब्रदर यानी बड़ा भाई कौन है। लोकसभा चुनाव में अब 1 साल से भी कम वक्त बचा है। ऐसे में बिहार की सियासत में सरगर्मी तेज है। नीतीश की पार्टी का कहना है कि बिहार में एनडीए गठबंधन में बड़ा भाई जेडीयू है, इसलिए सूबे की 40 लोकसभा सीटों में से 25 सीटें जेडीयू को मिले, बाकी 15 सीटें बीजेपी और गठबंधन की दूसरी पार्टियों में बांटी जाएं। जाहिर है जेडीयू की ये मांग बीजेपी को रास नहीं आ रही है। ऐसे में आज नीतीश और अमित शाह की मुलाकात बेहद अहम मानी जा रही है। नीतीश और अमित शाह आज दिन में 2 बार मुलाकात करेंगे। पहली मुलाकात नाश्ते पर और दूसरी मुलाकात डिनर पर होगी। वैसे ब्रेकफास्ट और डिनर डिप्लोमेसी मीटिंग तो बीजेपी और जेडीयू के नेताओं के बीच है, लेकिन इस पर नजर आरजेडी, कांग्रेस और पासवान की भी है। इसलिए मुलाकात से पहले ये सवाल उठ रहे हैं कि क्या बीजेपी और नीतीश के बीच सीटों का फॉर्मूला तैयार हो जाएगा। क्या नीतीश की बड़े भैया बनने की बात अमित शाह मान जाएंगे? और 2 बार भेंट होगी। सवेरे जलपान पे माननीय मुख्यमंत्री जाएंगे अमित शाह जी जहाँ ठहरे हैं वहाँ गवर्नमेंट गेस्ट हाउस में, और रात में भोजन पे मुख्यमंत्री जी के आवास पे जाएंगे। गठबंधन में असमंजस का भाव नहीं है। बिल्कुल मिलजुल करके जो 2019 की जो चुनौतियां हैं उनको हम कैसे अवसर में बदलें, ये हमारी प्राथमिकता होगी। हो सकता है अमित शाह लोकसभा में ज्यादा सीटें अपने पास रख लें और नीतीश को विधानसभा में ज्यादा सीटें देने का ऑफर दे दें, लेकिन ये सारी बातें फिलहाल हवा में है। न बीजेपी कुछ सीटों को लेकर बोल रही है और न जेडीयू। बीजेपी जानती है कि आज 2014 वाला माहौल बिहार में नहीं है। पार्टी जानती है नीतीश को छोड़कर वो आगे का रास्ता अकेले तय भी नहीं कर सकती। पिछले चुनाव के आंकड़े भले ही बीजेपी के पक्ष में रहे हों, लेकिन फिलहाल जो सूरत है उसमें बीजेपी झुक सकती है।